मेरे पास लकड़ियाँ हैं, मैं लकड़ी का घर बना लेता हूँ। मेरे पास गुब्बारे हैं, मैं गुब्बारे का घर बना लेता हूँ। मेरे पास पत्थर है, मैं पत्थर का घर बना लेता हूँ। ज़ॉम्बी आ गया, जल्दी अपने अपने घर में छिप जाते हैं। आज तो मैं किसी को नहीं छोड़ूंगा। जल्दी से चिंटू के घर में घुस जाता हूँ। बच्चे भाग के कहाँ जाएगा? जल्दी से गोलू के घर में घुस जाते हैं। इस घर को भी फोड़ देता हूँ। लगता है इस ज़ॉम्बी को सबक सिखाना पड़ेगा। लेकिन इससे आगे देखने से पहले आपको आपकी मम्मी की कसम है, वीडियो को एक लाइक करके जो नीचे व्हाइट कलर का सब्सक्राइब का बटन दिख रहा है जल्दी से इसको दबा दो। सब लोग इस पे पत्थरों की बारिश कर दो। बाप रे, मैं तो मर गया।